हेलो दोस्तों, मेरा नाम आकाश है। आप देख स्काई यूट्यूब चैनल। तो आज हम लोग मतलब एक पीसी बिल्ड करने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये पीसी। सो सेम इसी टाइप का पीसी मैं फिर से बिल्ड करने वाला हूँ। और इस पीसी को बिल्ड करने में मुझे कितना खर्चा पड़ेगा और क्या क्या चीज़ लगेगा, सब कुछ मैं देखने वाला हूँ। और आपको मैं दिखाऊंगा कि कैसे कैसे करके पीसी बिल्ड, दुकान में जाऊंगा और पीसी बिल्ड करूंगा। तो ये रहा पीसी और मैं सेम टू सेम यही पीसी बिल्ड करने वाला हूँ। ये गेमिंग पीसी है ऑन बजट। और बस मैं सीपीयू ही बिल्ड करने वाला हूँ। उसमें से आता है SMPS, मदरबोर्ड, कैबिनेट वगैरह वगैरह। मैं आपको बिल्ड दिखाता हूँ जो इस सीपीयू का ये सीपीयू का है। तो वो बिल मैं दिखाऊंगा और इसी को सिम बिल्ड करने वाला। इसमें Ryzen 3 का प्रोसेसर लगा हुआ है और ये लगभग आपको पड़ जाएगा 40 to 45,000 के अराउंड। यहाँ पर 22,000 दिखा रहा है क्योंकि इसमें कैबिनेट और SSD और बहुत कुछ नहीं दिया हुआ है। सो सबको मिला के अराउंड 40 to 45,000 लग जाएगा। सो चलिए देखते हैं, इस ब्लॉग को आगे बढ़ाते हैं, देखते क्या है। ठीक है। सो ये बिल्ड जो रहेगा वो थोड़ा सा अपग्रेड रहेगा और थोड़ा न्यू रहेगा। मतलब कि Ryzen 3 ही मैं लगाने वाला हूँ, बट इसमें जो मदरबोर्ड रहेगा और ये इसमें कुछ कुछ एक्स्ट्रा चीज़ है जैसे हार्ड डिस्क, ये सब मेरे पास पहले ही से है तो इसको मैं नहीं लगाऊंगा। और साथ साथ इसमें जो है SSD और PSU और वगैरह वगैरह जैसे मदरबोर्ड भी मैं लगाने वाला हूँ। चलिए देखते हैं क्या होता है, कितना खर्चा पड़ता है। स्टोरेज समझो, इसमें तुम्हारा केवल विंडोज चला रहेगा और केवल तुम्हारा तो एन वाला दिया है। अंबानी बनाया। अरे कभी भी कोई तरह
भी दिए ऑरेंज। ये है तुम्हारे इसमें एक्स्ट्रा 2 बटन है जिसको तुम कस्टमाइज कर सकते हो। ये तो साइड पीसी तो बिल्ड नहीं किया बट थोड़ा सा अपग्रेड कर दिए हैं उसको, और क्योंकि सेम हो जाता है। सो देखते हैं उसका परफॉर्मेंस के बाद उसका रिव्यू करेंगे क्या होता है। चलो कितना कितना खर्चा पड़ गया? कितना खर्चा पड़ गया? 31,000 रुपया। 32,000 प्लस 2 अपना तरफ से हम नहीं दिए है। क्या हार्ड डिस्क भी है और वो ग्राफिक्स कार्ड दिए। 40,000 रुपये हो गया। 40,000 का है, 40,000 का छूट है। 40,000 का छूट पड़ गया ना। जब पेड़ मिल गया ना फ्री में सैनिटाइज, ये क्या होता है देने के लिए पिए नहीं पिए। ये है इसका माउस कहाँ है? माउस इधर, ये माउस, ये रहा माउस। आवाज तो कर रहा कुछ। इतना गजब आवाज करता है ना कीबोर्ड ना खुश कर देता, लगता है कि दबाइते इसको जानता है, ये टाइपिंग करने में बहुत मजा आएगा। पता है नॉर्मल जो रहता है ना टाइपिंग करने में, इसको टाइपिंग कर, उसका तुम अपना वाला कीबोर्ड से टाइपिंग करना तो नहीं मन करेगा हमको। लैपटॉप वाला ठीक है दिया इसका, ऐसा साइड वाला बहुत घटिया। बीजे भी दिया, तीनों दिया, डीपीआई और बीजे। और मेरा में नहीं दिया आपको ठग दिया, आपको बोर्ड। अरे बोर्ड खराब नहीं दिया, अरे लेटेस्ट मॉडल। ज्यादा बड़ा नहीं हो यही। बोल तो रहे बहुत बड़ा है। तेरा बटन यहाँ दिया है, ये तुम्हारा ये दिया है 3.0। 3.0 एगो 3.0 है, एगो 2.0 है लिखा है, देखिए। हाँ एगो 3.0 है, एगो 2.0 है। हाँ चलो ये हो गया अभी। अरे इसमें मत लगाओ यार, सीडी ये हाँ इसमें लगा इसमें। एक ना बहुत खतरनाक सिस्टम, पता है क्या? सीडी सीडी भी है ना निकलता है। भिजवाएगा तो बचा दीजिए। नहीं मतलब क्या है ना, मेरे पास एक कैबिनेट